बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल GM पंजाब ट्रैक्टर में आपको खुशामदीद। आपके लिए लाया हूँ जी MF 385 ट्रैक्टर फॉर सेल। मॉडल है जी 2019। आपको इसका रिव्यू करवाता हूँ। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए हुए बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो देखें जी दोस्तों, आप इसको चेक करें, ये इंजन आप चेक करें इसका जी। मुकम्मल ट्रैक्टर जो है ये 15 आने ट्रैक्टर खड़ा है जी, मॉडल 2019। ये टायर चेक करें, पीछे वाला टायर भी चेक कर सकते हैं। पूरे 15 आने टायर खड़ा है, साफ़ सुथरा नया ट्रैक्टर खड़ा है। बजाय नए ट्रैक्टर का 20-22 लाख रुपया भरने से बेहतर है कि ये ट्रैक्टर ले लें। नए से भी काम लेना और थोड़ा सा चला हुआ उससे भी काम लेना, तो इसका ये होगा कि ये एक तो आपको 4-5 लाख रुपया बचेगा और दूसरा बेहतरीन गाड़ी खड़ी है, साफ़ सुथरी गाड़ी है। राब्ते के लिए चौधरी रशीद अहमद जताला, इस नंबर पे आप रब्ता कर सकते हैं। कोई दोस्त ट्रैक्टर लेने का ख्वाहिशमंद हो। मॉडल है जी 2019। मुकम्मल ट्रैक्टर 15 आने, टायर 15 आने, कैश के खुले कागज़ है जी। बम्पर लगा हुआ है, बेहतरीन पक्का बम्पर लगा हुआ, ज़बरदस्त बम्पर देख सकते हैं आप। कैश के खुले कागज़ हैं जी। इस साइड से भी आप चेक करें। बिल्कुल जेन्युइन 16 आने इंजन खड़ा है जी। साफ़ सुथरा ट्रैक्टर है। ये सीट भी बनी हुई है, आप चेक कर सकते हैं। चौधरी रशीद अहमद जताला, इस नंबर पे आप रब्ता कर सकते हैं। ये ट्रैक टायर भी आप चेक कर सकते हैं। पीछे से भी आपको इसका रिव्यू करवा देता हूँ। हुक वगैरह लगी हुई नहीं है, ये आप चेक कर सकते हैं। ये सीट लगी हुई है। उम्मीद है दोस्तों आपको ये ट्रैक्टर पसंद आया होगा। कोई दोस्त लेना चाहे तो रब्ता कर सकता है। रब्ता नंबर एक दफ़ा फिर देख लें आप, चौधरी रशीद अहमद जताला, इस नंबर पे आप रब्ता कर सकते हैं। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।